ट्राइंग स्नैक्स एट द गूगल ऑफिस पार्ट 2। ये मखाना है, सी सॉल्ट फ्लेवर, बहुत यूनिक लग रहा था। लेट्स ओपन इट और देखते हैं इसमें क्या है। इसकी स्मेल किसी चीज़ की जैसे आ रही है, पता नहीं, ट्राई करके देखते हैं। आई होप ये सिला हुआ ना हो। जेन्युइनली वेरी गुड। आई गिव इट एन 8/10। काफ़ी अच्छा है और इसमें कैलोरीज भी बहुत कम है, 164 कैलोरीज है इस बॉक्स में। काफ़ी अच्छा है। आई थिंक यू शुड डेफिनेटली ट्राई इट। 180 रुपीज़ का है, थोड़ा महंगा है पर ट्राई करना चाहिए। प्लीज़ सब्सक्राइब फॉर मोर।